आज हमने ली न्यू वॉशिंग मशीन। तो सबसे पहले मैं हो गई नहाकर रेडी। फिर मैंने खाया चीनी वाला पराठा। मैंने देखा है ट्राइपॉड गंदा हो चुका था तो मैंने सोचा इसको क्लीन कर दूँ। मैंने लिया गीला कपड़ा और इसको क्लीन करना स्टार्ट कर दिया। और फिर छोटी मम्मी ने बनाया नींबू पानी पी के हम निकल दिए वॉशिंग मशीन लेने के लिए। शॉप पर पहुँचे तो हमको काफ़ी सारी वॉशिंग मशीन देखने को मिली। जो हमको पसंद आई वो हमने ली और रास्ते में हमने खाई कुल्फ़ी। और फिर हम आ गए घर की तरफ। घर पे आए तो वॉशिंग मशीन भी घर पर आ गई थी। फिर हमने की इसकी ओपनिंग। देखो ये ऐसी है हमारी वॉशिंग मशीन। और वॉशिंग मशीन लेने के बाद मम्मी की स्माइल तो देखो। बाय बाय गाइस, प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब माय चैनल।